और हमने इसका इंजन सारा ओपन कर लिया इसका। सुपर स्प्लेंडर BS6 गाड़ी। और जो हमने इसका जो है क्रेन जो है हमें पूरा इंजन खोलना पड़ा इसका। क्रेन जो है ज़्यादा काफ़ी कटी है इसका, तो इसका क्रेन जो है क्रेन सेट पड़ेगा नया, ठीक है। और बहुत ज़्यादा आवाज़ करे इसकी रोक कर देगी, इसका गेम भी खराब है इसका। एक तरफ लग सही है, एक तरफ कट गया पूरा। और रोकर पूरा नया डालेंगे, गेम नया डालेंगे। और ये भी कट गया, इसकी भी जाम हो गया। और फाइनली इसकी हमने इसका सारा इंजन धोएंगे अच्छे तरीके से, और उसको भी खराब हो सारा सामान डालेंगे, ठीक है। अभी देखना है कितना गंदा, अभी साफ धुलेगा, ठीक है। और साउंड भी दिखाएंगे साथ में इसके। अभी देखना कितना गंदा है, देखिए इसे अभी चल रहा धुलाई। और चलो जो कर दे काम। उसमें क्या है, इंजन में काम था, इंजन में सारा सामान डाल दिया, ओरिजिन डाल दिया, सिर्फ हमने इसका बोर करवा दिया और क्रेन सेट डाल दिया। और जो भी दिक्कत था सारा काम कर दिया, ठीक है। और पहले साउंड भी चेक करिए इसका, ठीक है। और जब भी बनवाए तो ऐसे ही बनवाए, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी लाइक करो, फॉलो करो।